शरीर भी घने देखिए बालों मैग से लगा हुआ ढका है हुआ अंदर। था। आदि मानव द्वारा बनाए गए गुफा चित्रों में इन वूली राइनो थोड़ा और पास यानी आ। बालदार गैंडों आहा। की तस्वीर मिलती है। ये वूली राइनो हिमयुग के अंत तक लुप्त हो गए। इस समय अस्तित्व में आए मस्क ऑक्स यानी कस्तूरी बैल, जिसके शरीर पर बालों की दोहरी परत थी, छोटे मुलायम बालों की अंदरूनी परत और बड़े लंबे बालों की बाहरी परत। किसी खास बदलाव के बिना ये आज भी ध्रुवीय प्रदेशों जैसे कनाडा और ग्रीन